हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप के बारे में, जिसका मुख्य यूज़ श्वास संबंधी होने वाली बीमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है। साथ ही इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, जिनके बारे में हम आगे वीडियो में जानेंगे। इसलिए संपूर्ण जानकारी लेने के लिए वीडियो को पूरा देखें और यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पे देसी जड़ी बूटियाँ और आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। दोस्तों, कोल्ड फ्री कफ सिर्फ सिपजर कंपनी द्वारा बनाई जाती है, जो कि जीएमपी और अन्य प्रमुख संस्थानों द्वारा प्रमाणित है और बेस्ट प्रोडक्ट मार्केट में लाती है। अगर फ़ायदों की बात करें तो सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप का उपयोग सामान्य सर्दी, फ्लू, एलर्जी, फीवर या फिर अन्य श्वास संबंधी बीमारियों के कारण होने वाली खांसी, छाती में जमाव और भरी हुई नाक के लक्षणों का इलाज करने के लिए किया जाता है। सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जो कि प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में मदद करते हैं। सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप सामान्य सर्दी और खांसी की रोकथाम और उपचार में बहुत ही सहायक है। सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप खांसी, जुकाम, सर्दी और गले की खराश में काफ़ी फायदेमंद है और साथ ही यह सूखी खांसी, नाक बहना, छींके आना, आँखों से पानी आना और नाक बंद जैसी समस्याओं में भी लाहेवंद है। सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप बुखार को दूर करने और वायु मार्ग में चिपचिपे बलगम को ढीला करके बाहर निकालने में मदद करता है। सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप तनाव प्रबंधन में भी मदद करता है। यह त्वचा के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है, साथ ही जोड़ों और लीवर के स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है। सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप में नशीले पदार्थ जैसे अल्कोहल का इस्तेमाल नहीं होता है। यह रोगों को जड़ से ख़त्म करता है और आयुर्वेदिक होने के कारण इसका कोई भी नुकसान देखने को नहीं मिलता है। बट यदि फिर भी आपको कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत ही इसे लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से मिल लें। सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप के बारे में अधिक जानकारी लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। अगर डोज की बात करें तो अडल्ट 10 ml और चिल्ड्रन 5 ml दिन में 2 बार ले सकते हैं, या फिर किसी वैद्य हकीम की सलाह से लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। दोस्तों, सिपजर कोल्ड फ्री कफ सिरप को खरीदने के लिए स्क्रीन पे दिए गए पोर्टल्स में से खरीद सकते हो, क्योंकि यह सभी हमारे सेलिंग पार्टनर हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। गुड बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।